तो सब कोई तुम्हारा साथ देगा। अरे धर्म का साथी ईश्वर है, अधर्म का साथी कोई नहीं, और जन्म के साथी माता पिता है, और कर्म का साथी कोई नहीं। जन्म के साथी माता पिता है, कर्म का साथी कोई नहीं। जा रहे हो तो आपका भगवान भी रक्षक होगा। और दुनिया वालों की बात छोड़ दीजिए, जिस पे भगवान खुश हैं उस पर सारी दुनिया खुश है महाराज। क्योंकि कहते हैं ना, बाप बाप होता है, ये तो सबका पिता है। अगर ये खुश हो गया तुम पे तो तुम्हें दुनिया की कोई चिंता नहीं है। दुनिया वाले तो खुद मोहित हो जाएंगे तुमसे। अगर आप अच्छे कर्म करोगे तो भगवान रक्षा करेगा। परिवार वाले, घर वाले, बाहर वाले सब रक्षा करेंगे। और आप अधर्म करोगे तो कोई नहीं साथ देगा। अरे अपनी अपनी संतान को जन्म हर माता पिता दे देते हैं, लेकिन संतान जैसे कर्म करेगी वैसे ही फल मिलेगा। अरे जन्म का, अरे धर्म का साथी ईश्वर है, अधर्म का साथी कोई नहीं। अरे जन्म के साथी माता पिता है, कर्म का साथी कोई नहीं। हमारे बड़े बूढ़े बुजुर्ग लोग बैठे हैं, हम जैसे बच्चों को ज्ञान नहीं है। तुम लोगों में, तुम लोगों की ज्यादा उम्र हो गई, पीछे पता नहीं क्या क्या हुआ होगा, तुम लोगों ने देखा। हम तो जो तुम लोगों के मुंह से सुनते हैं वही सुना देते हैं, है? अरे कांधा चढ़ के आई नारी, अरे कांधा चढ़ के जाएगी, अरे तन मन धन सब देगी नारी, कांधा ना दे पाएगी। तन मन धन सब देगी नारी, कांधा ना दे पाएगी। परीक्षित महाराज, लड़का की शादी जाती थी तो बहू कावे पाउती, धीरे कर ले, पालकी पे, और पालकी में का पहिया लगे वो नहीं, 4 लोग लगते हैं। 4 लोग जो अपने कंधों पे रख करके लाते हैं उस नई नवेली बहू को, है? और जब शादी होके आती है, परिवार बढ़ता है, प्रेम बढ़ता है उसी पत्नी से। लेकिन पत्नी से अगर तुम पहले मर गए तो पत्नी तुम्हें कांधा नहीं दे सकती, नहीं दे सकती। और पत्नी तुमसे पहले मर गई तो फिर भी तुम वहां से भी कांधा पर लाए और यहाँ से भी कांधा पर ले जाओ, बनाए कांधा से नीचे उतरने वाली। अरे कांधा चढ़ के आई नारी और कांधा चढ़ के जाएगी, अरे तन मन धन सब
देगी नारी कांधा ना दे पाएगी। तन मन धन सब देगी नारी कांधा ना दे पाएगी। और अरे सुख के साथी सब हैं लेकिन अरे दुख का साथी कोई नहीं। जन्म के साथी मात पिता है, कर्म का साथी कोई नहीं। सुख में पूरा संसार साथी बन जाता है, लेकिन जो दुख में और मजबूरी में काम आ जाए, सारे संसार को भूल जाओ, उसी पे कहो इसी ने मेरा साथ दिया, यही तो मेरा है। अगर घर में कोई अच्छो काम हो जाए परीक्षित महाराज, तो का कहते हैं का पनीर बनवैयो है। अब वह दिन दूसरे दिन अगर तुम पर रिपोर्ट लिख जाए तो काका तुनके मोहरा अपना ठाणे हुए जो कामन पुलिस आ जाए। हाँ अरे सुख में साथी सब हैं लेकिन मेरे दुख का साथी कोई नहीं। अरे जन्म के साथी मात पिता है, कर्म का साथी कोई इसलिए इस मतलबी दुनिया से